यहाँ बंदर बहुत है सोना में, क्योंकि पहाड़ी इलाका है पूरा। वो देखिए बंदर जी अपनी सेना ले जा रहे, देखिए वो देखिए। तो दोस्तों आप लोग मेरे पीछे देख सकते हो कितना अच्छा व्यू आ रहा है। देखिए दोस्तों कितना अच्छा व्यू आ रहा है। ये देखिए यहाँ स्विमिंग पूल है, वो पानी की व्यवस्था वहां से कर रखी है, ऊपर से पानी आएगा। देखिए एक बार यहाँ से देखिए व्यू इसका, कितना सुंदर व्यू आ रहा है। ये बहुत बड़ा पार्क है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। दोस्तों आप लोग यहाँ का व्यू देख सकते हो।